Hello dear students, welcome to this online class. Today we will start the new heading in your syllabus, that is Prashvottara Vikar. In that, first and foremost is neonatal jaundice. Neonatal jaundice is the jaundice suffered by neonates, and in this first part of neonatal lecture series of neonatal jaundice, this is first part, and today we will discuss about bilirubin metabolism and physiological jaundice. I request you all who have not yet subscribed to our channel, please subscribe. Jaundice is the commonest clinical finding during first week of life. It is commonest physical symptom or physical abnormal finding, which is seen in first week of the newborns. It is suffered by two-thirds of newborns have some clinical type of jaundice, where we can perceive the yellowish discoloration over face, nasolabial folds, or tip of the nose. First evidence of this jaundice is on these parts, that is face, nasolabial fold, and tip of the nose, and this is appreciable only by blanching the skin, because there is physiological plethora in newborns. The skin is somewhat plethoric, edematous, and the normal perception of jaundice is masked by this physiological plethora. And to visualize the jaundice, we have to look after, or we have to examine the newborn or neonate in daylight, and by blanching over face or forehead or tip of the nose, we can see jaundice. And this clinical jaundice, which is perceived by our eyes, is at least suffered by two-thirds of the newborns. And chemical jaundice, which we can say that bilirubin level of more than 2 milligram per deciliter, is suffered by all the newborns. All the newborns have hyperbilirubinemia, but only two-thirds have clinically perceivable jaundice. In definition, we can define that jaundice is the yellowish discoloration of skin, the sclera, and various mucous membranes, which is caused by hyperbilirubinemia. The yellowish discoloration may be caused by some other factors as well, but that is not jaundice. Jaundice is yellowish discoloration of skin and mucous membranes caused by hyperbilirubinemia, and which is rarely perceptible until the serum bilirubin level exceeds 5 mg per deciliter in newborns. In adults, this limit is 2 mg per deciliter. In adults, we can visualize or perceive yellowish discoloration at 2 mg per deciliter, but in newborns, as the skin is plethoric, we are not able to perceive jaundice or yellowish discoloration until it crosses a 5 milligram level. Hyperbilirubinemia, all we know that it is increase in serum bilirubin, and it is characterized by jaundice. Bilirubin is of two types, and thus hyperbilirubinemia can be of two types: unconjugated bilirubin, which is indirect, which is albumin bound, it is not water soluble, while conjugated, wherein bilirubin is conjugated with glucuronic acid by various enzymes in the liver. This becomes water soluble and is being excreted through GIT, and this is known as direct. So there are two type of hyperbilirubinemia. One is hyperbilirubinemia caused by unconjugated, another one is caused by conjugated, and third one is mixed. In first week of life, all the hyperbilirubinemia is usually caused by unconjugated hyperbilirubinemia. For the sake of practical purposes, the total bilirubin level which came from lab during first week of life is usually designated as unconjugated bilirubin or indirect bilirubin. Incidence, we have discussed it earlier, that chemical hyperbilirubinemia, that is bilirubin level of more than 2 milligram per deciliter, is universal in all the newborns during first week of life. Sabhi mein jo hai 100% mein
2 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज्यादा ही बिलिरुबिन जाता है, बट सम डिग्री ऑफ क्लिनिकल जॉन्डिस अप टू 60%, 60 to 70% इन टर्म्स एंड 80% ऑफ द प्री टर्म सफर सम डिग्री ऑफ क्लिनिकल जॉन्डिस. Before discussing about jaundice, we have to have some idea about bilirubin physiology or metabolism of bilirubin, from where this bilirubin came. So bilirubin is basically a byproduct of this HB catabolism. When RBCs become old or they complete their life cycle, they are being destroyed in reticuloendothelial system. तो आरबीसी जब कंप्लीट कर लेते हैं अपना लाइफ साइकिल, जैसे एडल्ट्स में इट इज 120 डेज, इन फिटस और न्यूबॉर्न्स इट इज 90 डेज. तो आफ्टर 90 डेज व्हेन आरबीसीज आर बोर्न आउट आर बीइंग डिस्ट्रॉयड इन रेटिकुलर एंडोथेलियल सिस्टम ऑफ स्प्लीन और बोन मैरो, देन देयर इज दिस हेमोग्लोबिन इज ऑक्सीडाइज्ड बाय हेम ऑक्सीजनेज. हेम ऑक्सीजनेज एंजाइम जो इस पे काम करता है, एंड it is destroyed or oxidized, and there will be release of iron globin, and there will be production of biliverdin. This biliverdin is produced from the porphyrin ring. जो porphyrin ring में iron जो है रहता है, iron और porphyrin ring heme बनाता है, उसमें globin जुड़ के hemoglobin बनता है. This porphyrin ring से जो है biliverdin बनता है, साथ में release होती है carbon monoxide. The कार्बन मोनोऑक्साइड इज इम्पोर्टेंट फॉर रिसर्च परपजेज, जहाँ पे हम कार्बन डाइऑक्साइड को, कार्बन मोनोऑक्साइड को मेजर करके पता कर सकते हैं कि कितना बिलीवर्डन है, बिलीवर्डन प्रोड्यूस हो रहा है. देन दिस बिलीवर्डन इज फर्दर रिड्यूस्ड बाई बिलीवर्डन रिडक्टेज इन टू बिलीरुबिन. दिस बिलीरुबिन इज रिलीज इन टू द ब्लड एंड फ्रॉम रेटिकुलर एंडोथेलियल सिस्टम, एंड इन ब्लड इट इज बाउंड टू एल्बुमिन. द एल्बुमिन बिलीरुबिन कॉम्प्लेक्स is circulated in blood and reaches liver. But this level of albumin is very important. When bilirubin is increased so much that albumin is not able to keep it bound to this bilirubin albumin complex, ki albumin ki matra hamare paas maan lijiye 5 gram per deciliter aur bilirubin jo hai ek jo hai gram mein 4 milligram tak bound reh sakti hai. To अराउंड 20 या 24 तक जो है टोटली सैचुरेट हो जाएगी एल्बुमिन, देन दिस बिलीरुबिन विल बिकम फ्री. उससे ज़्यादा अगर लेवल जाता है तो फ्री हो जाएगा, एंड दिस बिलीरुबिन यूजली सीप्स इन टू द टिश्यूज, मेनली ब्रेन में जाके वो डैमेज कर सकती है. तो यहाँ पे जो मेटाबॉलिज्म में ये पॉइंट भी ध्यान में रखने वाली चीज़ है कि बिलीरुबिन एल्बुमिन कॉम्प्लेक्स बनता है, एंड दिस कीप बिलीरुबिन इन ब्लड. It prevent this bilirubin by seeping into the tissues. Tissues में जाने से रोकता है, and this complex when reach liver in liver hepatocytes पे जो है कुछ acceptor proteins और ligandins होती हैं, Y and Z acceptor proteins होती हैं hepatocytes पे, they bound to this complex and there is internalization of bilirubin. Bilirubin को hepatocyte ले लेता है, hepatocyte में जो एंजाइम्स होते हैं यूडीपी जीटी होता है, यूडीपी ग्लूकोनाइल ट्रांसफरेज एंजाइम है, वो जो ग्लूकोनिक एसिड को बिलीरुबिन के साथ जोड़ के मोनो ग्लूकोनेट और डाइग्लूकोनेट बनाता है, विच आर वाटर सॉल्युबल. दिस कॉन्जुगेशन मेक्स बिलीरुबिन वाटर सॉल्युबल, दैट्स वाई दिस इज नोन एज कॉन्जुगेटेड बिलीरुबिन और डायरेक्ट बिलीरुबिन. दिस इज थ्रू बाइलरी कैनालिकली सेक्रेटेड इनटू बाइल एंड रिचिस इंटेस्टाइन. तो इंटेस्टाइन में क्या रहता है कि इंटेस्टाइन में जब तक बच्चे की इंटेस्टाइन बैक्टीरियल फ्लोरा नहीं होता, तब तक जो है बच्चे की इंटेस्टाइन में बीटा ग्लूकोनाइडेज एक एंजाइम रहता है. बीटा ग्लूकोनाइड ब्रश बॉर्डर ऑफ इंटेस्टाइन पे एक एंजाइम होता है, बीटा ग्लूकोनाइडेज. इस एंजाइम का क्या एक्शन रहता है कि जो बिलीरुबिन इंटेस्टाइन में आता है उसको जो है वो डीकॉन्जुगेट कर देता है, ग्लूकोनिक एसिड को बिलीरुबिन से सेपरेट कर देता है, एंड दिस बिलीरुबिन अगेन सीप्स इनटू ब्लड. जो रिलीज हुई बिलीरुबिन है वो ब्लड में सीप कर जाती है और पोर्टल सर्कुलेशन के थ्रू अगेन जो है आपके लीवर की तरफ चली जाती है और जनरल सर्कुलेशन में जाती है. दिस इज नोन एज एंटरोहेपेटिक सर्कुलेशन ऑफ द बिलीरुबिन.
और यहाँ पे अगर इस बिलिरुबिन पे ये ब्रश बॉर्डर के बीटा ग्लुकोनाइडेज काम नहीं करते हैं, बैक्टीरिया है तो बैक्टीरिया इस बिलिरुबिन को, इट ब्रेक्स, बैक्टीरिया ब्रेक्स दिस बिलिरुबिन इनटू टू मेन कंपोनेंट्स, टर्कोविलिन एंड यूरोविलिनोजेंस। टर्कोविलिन जो है स्टूल को कलर देता है, इट इट मीन्स इन स्टूल इट इज नॉट बींग एब्जॉर्ब, वाटर सॉल्यूबल नहीं रहता है। यूरोविलिनोजन वाटर सॉल्यूबल होने के कारण इट अगेन सीप्स इन टू द ब्लड एंड थ्रू ब्लड इट रीचेस किडनी एंड थ्रू किडनी इट इज फिल्टर्ड आउट इन यूरिन एंड गिव कलर टू द यूरिन, दैट इज यूरिन यूरोविलिनोजन। सम पार्ट ऑफ इट इज टेकन बाई लिवर एंड अगेन एक्सक्रीटेड इन टू द इंटेस्टाइन, दैट इज बिलिरुबिन मेटाबॉलिज्म। बिलिरुबिन आरबीसी डिस्ट्रॉय हुए, वहां से बिलीवर्डिन बना, एचबी हीम पार्ट से आयरन और आपका कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड सॉरी, कार्बन मोनोऑक्साइड हीम आयरन एंड बिलीवर्डिन बना। दिस बिलीवर्डिन इज फर्दर रिड्यूस्ड इनटू बिलिरुबिन, दिस बिलिरुबिन केम इनटू ब्लड, इट इज बाउंड टू एल्बुमिन, दिस एल्बुमिन बिलिरुबिन कॉम्प्लेक्स रीचेस लिवर, इन लिवर सम एक्सेप्टर प्रोटीन्स और लिगेंडिंस कैच दिस बिलिरुबिन एंड इंटरनलाइज दिस बिलिरुबिन इन टू द हेपेटोसाइट्स, इन हेपेटोसाइट्स सम एंजाइम एक्ट ऑन इट, कॉन्जुगेट इट टू द ग्लूकोनिक एसिड, यूडीपी ग्लूकोनिक एसिड एंड दिस कॉम्प्लेक्स बिकम्स वाटर सॉल्यूबल एंड इज एक्सक्रीटेड इन टू वायल, दिस कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन इज नोन एज डायरेक्ट बिलिरुबिन। नाउ इन इंटेस्टाइन इफ देर इज हाई एक्टिविटी ऑफ बीटा ग्लूकोनाइडेज एंजाइम विच इज हाई इन फिटल लाइफ अंटिल इंटेस्टाइन्स आर कॉलोनाइज्ड बाई बैक्टीरिया, तब तक जो है इसकी बीटा ग्लूकोनाइडेज की एक्टिविटी हाई रहती है एंड दैट रिजल्ट इन रिलीज ऑफ बिलिरुबिन फ्रॉम द ग्लूकोनिक एसिड एंड दिस रिलीज्ड बिलिरुबिन री एंटर इन टू सर्कुलेशन एंड दिस एंटर हेपेटिक सर्कुलेशन कीप्स ऑन गोइंग एंड इफ देर इज बैक्टीरियल फ्लोरा इन द इंटेस्टाइन देन दिस bilirubin is acted upon the bacterial flora and is converted into urobilinogen as turcobilin and is being excreted through stool or urine. This picture again shows the same things. The bilirubin can came from hemolysis or can also came from various other hemoproteins like catalases, peroxidases. हमने एनीमिया में भी बात करी थी कि आयरन कहाँ कहाँ रहता है एंड वहाँ पोरफायरिन आयरन रिंग से जो है बेसिकली बिलीवर्डिन बनेगा, तो यहाँ पे दिखाया कार्बन मोनोऑक्साइड और आयरन रिलीज होगा हेम ऑक्सीजनेस के काम से बिलिरुबिन बनेगा, दिस फ्री बिलिरुबिन जो हम बोल रहे थे कि दिस इज फ्री बिलिरुबिन, अगर यहाँ पे एल्बुमिन कम हो जाता है तो इट बिकम्स free bilirubin which can seep into brain of the baby or through placenta can go to the mother's liver and from here it is internalized by ligandins, UDP GT enzyme se act hua, conjugated bilirubin bana and beta glucuronidase se deconjugation ho gaya, deconjugation se enterohepatic circulation mein fir se chala gaya. Then there are physiological mechanisms. Mechanisms of neonatal jaundice. Why neonates suffer a high level of bilirubin? There may not be clinical jaundice, but all newborns have high level of bilirubin. And what are the causes behind that? What are the physiological basis behind that? There are some causes like bilirubin is synthesized at a high rate. The synthesis ka turnover of bilirubin hai, it is much higher than adults per kg body weight ke hisab se dekhen. So increased synthesis of bilirubin is there. There is less efficient binding at transport to albumin ki kami aur various jo problems rehti hain newborn life mein. हाइपोक्सिया है या एसिडोसिस है, दैट कैन आल्सो रिजल्ट इन लेस एफिशिएंट बाइंडिंग एज वेल एज ट्रांसपोर्ट ऑफ बिलिरुबिन, देन देर इज लेस एफिशिएंट हेपेटिक कॉन्जुगेशन ड्यू टू पुअर जेड वाई एंड जेड एक्सेप्टर प्रोटीन ओवर हेपेटोसाइट्स एंड एक्सक्रीशन ड्यू टू यूडीपी जीटी एंजाइम की थोड़ी सी कमी होने के कारण, उसकी एक्टिविटी के कारण एक्सक्रीशन प्रॉपरली नहीं होता
एंड देर इज एनहांस्ड एब्जॉर्प्शन ड्यू टू हाई एक्टिविटी ऑफ बीटा ग्लुकोनाइडेज एंजाइम बाय एंटरोपेटिक सर्कुलेशन. एक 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 करके इसको डिस्कस करेंगे. इंक्रीज प्रोडक्शन कैसे होती है न्यूबॉर्न्स में. न्यूबॉर्न्स जो आरबीसी लाइफ स्पैन इज लेस देन एडल्ट्स. इट इज ओनली 90 डेज इन एडल्ट्स. द लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसी इज 120 डेज. 4 महीने तक जिंदा रहता है. एंड हेयर इट इज ओनली 90 डेज. रिड्यूस्ड लाइफ स्पैन है तो मोर आरबीसी विल बी डिस्ट्रॉयड डेली. देन देर इज फिजियोलॉजिकल पॉलीसाइथीमिया. वी ऑल नो दैट न्यूबॉर्न्स हैव हाई एच बी. इन न्यूबॉर्न पीरियड मीन एच बी इज यूजली 17.5 जो कि एडल्ट से कहीं काफ़ी हाई है. क्यों होता है? बिकॉज पॉलीसाइथीमिया होता है. फिजियोलॉजिकल पॉलीसाइथीमिया ड्यू टू द फिजियोलॉजिकल हाइपोक्सिया ड्यूरिंग फिटल लाइफ दैट रिजल्ट्स पॉलीसाइथीमिया. एक तो आरबीसी कम टाइम जी रहे हैं और दूसरा आरबीसी हैं भी ज़्यादा, तो नेचुरली जो डेथ रेट है आरबीसी का एडल्ट से ज़्यादा उनमें होगा. पर डे अगर वेट के हिसाब से डिस्ट्रक्शन ऑफ आरबीसी देखें तो मोर डिस्ट्रक्शन होगा. अप्रॉक्सीमेटली 15 ग्राम पर के जी ऑफ एच बी इज रिलीज. तो जो डिस्ट्रक्शन आरबीसी का हो रहा है सेनिसेंस से जो रोज के रोज डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, दे विल एटलीस्ट रिलीज 0.15 ग्राम्स पर के जी ऑफ एच बी. एंड दिस एच बी विल प्रोड्यूस अराउंड 15 मिलीग्राम ऑफ बिलोबिन इन 3 kg न्यूबॉर्न्स. ऐसा जो फॉर्मूला है वो क्या है कि 1 ग्राम अगर एच बी डिस्ट्रॉयड होता है तो 35 मिलीग्राम ऑफ बिलरुबिन विल बी रिलीज. और यहाँ पर के जी अगर 3 kg का कोई बच्चा है तो अराउंड 0.45 जो है उसका एच बी रोज का रिलीज होगा विच विल रिजल्ट इन अराउंड 15 मिलीग्राम ऑफ द बिलरुबिन डेली. एंड अराउंड 1 मिलीग्राम पर के जी ऑफ बिलरुबिन इज प्रोड्यूस फ्रॉम नॉन हेम सोर्सेज, जिसकी हमने बात करी. कैटलिजिस हैं, वेरियस एंजाइम्स विच हैव परफायरिन रिंग और आयरन एज ए कंपोनेंट. तो उससे 1 मिलीग्राम पर के जी बिलरुबिन प्रोड्यूस होता है. एंड अगर इस सारा जोड़ दिया जाए तो अराउंड 20 मिलीग्राम ऑफ बिलरुबिन पर डे इज प्रोड्यूस्ड इन अ टर्म बेबी. टर्म बेबी में रोज का रोज 20 मिलीग्राम प्रोड्यूस होता है, जिसका जो जिसको बोल सकते हैं कि 6 to 8 मिलीग्राम पर के जी जो है पर डे वो प्रोड्यूस करते हैं, विच इज ऑलमोस्ट डबल द रेट एडल्ट प्रोड्यूस. एडल्ट जो है 3 मिलीग्राम पर के जी पर डे बिलरुबिन प्रोड्यूस करते हैं, जबकि एक न्यूबॉर्न बेबी विच हैव लेस एफिशियंसी टू एक्सक्रीट आउट बिलरुबिन इज प्रोड्यूसिंग मोर बिलरुबिन. तो इंक्रीज प्रोडक्शन कपल्ड विद पुअर एक्सक्रीशन कॉजेस हाइपर बिलरुबिनेमिया इन न्यूबॉर्न्स. तो एक तो प्रोडक्शन ज्यादा था, दूसरा यहाँ पे अपटेक एंड एक्सक्रीशन इज पुअर. क्यों होता है पुअर? बिकॉज ट्रांजिएंट डेफिशिएंसी ऑफ वाई एंड जेड एक्सेप्टर प्रोटीन. यहाँ एल्बुमिन और अनकॉन्जुगेटेड बिलरुबिन का जो है कॉम्प्लेक्स आया. दीज प्रोटीन्स अपटेक जो करती हैं वाई जेड एक्सेप्टर प्रोटीन्स कहलाती हैं, या लिगेंडिन्स होते हैं जो कि इंटरनलाइज करते हैं. दिस लिगेंडिन के थ्रू जो है इंटरनलाइजेशन हो रहा है. अनकॉन्जुगेटेड बिलरुबिन लिगेंडिन पकड़ के लाएगा, उसको अंदर ले जाएगा, या जहाँ पे जो आपका यूडीपी जीटी है एंजाइम एक्ट करेगा और बिलरुबिन ग्लूकोनिक एसिड कॉम्प्लेक्स बनाएगा जो कि वाटर सॉल्युबल होगा और जब वायलेट कैनुला इक्विली में रिलीज होगा. अगर ये लिगेंडिन प्रोटीन्स या एक्सेप्टर प्रोटीन्स ही डेफिशियंट होंगी तो न्यूट्रलाइजेशन ऑफ बिलरुबिन ही नहीं हो पाएगा, बिलरुबिन बाहर ब्लड में ही घूमता रह जाएगा. एंड अनदर थिंग इज पुअर यूडीपी ग्लूकोनिक ग्लूकोनाइल ट्रांसफरेज एंजाइम एक्टिविटी. यहाँ इस एंजाइम की एक्टिविटी पुअर होने के कारण जो है एक्सक्रीट आउट नहीं होता है, मेनली इन प्री टर्म्स. बट टर्म बेबीज में भी जो सबस्ट्रेट इसके साथ जुड़ना है, जो यूडीपी ग्लूकोनिक एसिड जुड़ना है, उसकी कमी के कारण जो है कंजुगेशन भी पुअर होती है. तो पुअर अपटेक एंड पुअर कंजुगेशन एज वेल एज एक्सक्रीशन विल रिजल्ट इन हाइपरबिलरुबिनेमिया. थर्ड एंड अनदर मोर इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज इंक्रीज एंटीरोपेटिक सर्कुलेशन. हाउ दिस इंक्रीज एंटीरोपेटिक सर्कुलेशन इज देयर? देयर इज पॉजिटिविटी ऑफ बैक्टीरियल फ्लोरा विच कन्वर्ट्स दिस बिलरुबिन डाइग्लुकोनाइड और ग्लुकोनिक एसिड कॉम्बिनेशन इन टू स्टर्कोबिलिन एंड यूरोबिलिनोजन इज नॉट देयर बिकॉज स्टीराइल रहती है न्यूबॉर्न्स की गट. अभी बैक्टीरियल फ्लोरा जो है उसको एक्टिव नहीं होता. दूसरा जो इंक्रीज एक्टिविटी ऑफ बीटा ग्लुकोनाइडेज एंजाइम है, जिससे कि जो जो कॉम्बिनेशन है बिलरुबिन और ग्लुकोनिक एसिड का वो टूट जाता है एंड बिलरुबिन इज रिलीज इन अगेन इन टू ब्लड.
और इसकी एक्टिविटी बीटा ग्लूकोनाइडेज एंजाइम की एक्टिविटी इज रिड्यूस्ड बाय बैक्टीरियल ग्रोथ इन इंटेस्टाइन विच इज नॉट देयर, तो जिस कारण से जो इसकी एक्टिविटी हाई रहती है एंड देयर इज इंक्रीज एंटीबायोटिक सर्कुलेशन। तो तीन मेन फैक्टर हैं, एक तो प्रोड्यूस ज़्यादा हो रहा है, टर्नओवर जो है डबल टू द एडल्ट्स है, अपटेक एंड एक्सक्रीशन एडल्ट्स की तरह है नहीं, एंड देयर इज इंक्रीज एंटीबायोटिक सर्कुलेशन जो एडल्ट्स में कम होती है, न्यूबॉर्न्स में एंटीबायोटिक सर्कुलेशन जो बिलरुबिन कहीं एक्सक्रीट आउट हो भी गया इंटेस्टाइन में वो भी अगेन से अगेन रीअब्जॉर्ब हो जा रहा है, दैट दीज ऑल फैक्टर्स रिजल्ट्स इन हाइपरबिलिरुबिनेमिया ड्यूरिंग न्यूनेटल लाइफ। How clinically we can assess this jaundice? Basically, there are some things to assess, like assessment of extent ki kitna jaundice hai, clinically we can assess. Humko lab se pehle bhi hum jo assess kar sakte hain ki lagbhag itna bilirubin level is bacche mein hoga. Then there are some basic assessments for vitals or observation. Clinically hum jo some clues dekh sakte hain ki koi cataract hai ya bahut sare clues hote hain jo पैथोलॉजिकल कॉजेज की तरफ इंडिकेट करते हैं, तो इस तरीके के क्लिनिकल क्लोज कोई फिजिकल फाइंडिंग तो नहीं है, उसके लिए भी क्लिनिकल असेसमेंट करना है। एंड देन सम प्रेजेंस ऑफ कॉम्प्लिकेशन, कॉम्प्लिकेशन जैसे हाइपर बिलिरुबिनेमिया यूजली कॉजेज एक्यूट बिलिरुबिन एनसेफेलोपैथी और कर्नेक्टरस, तो उस तरीके के कॉम्प्लिकेशन के साइंस तो नहीं है, उनको देखने के लिए भी क्लिनिकल असेसमेंट इन जॉन्डिस्ट पेशेंट होनी चाहिए, न्यूबॉर्न होनी चाहिए। तो क्लिनिकल एक्सटेंट की जब बात करते हैं कि कहाँ तक कितने एरिया तक फैला हुआ है बिलिरुबिन जॉन्डिस, जैसे कि हम बिलिरुबिन असेस कर सकें, उसके लिए जो है क्रैमर रूल आता है, जो टेबल दिया गया हो मॉडिफाइड क्रैमर है, जिसमें कि अगर हेड एंड नेक तक ही हमको येलोइश डिस्कलरेशन मिल रहा है स्किन में, नेक से नीचे नहीं है, तो इट इंडिकेट कि जो लेवल है इट इज़ अप टू 8, 4 to 8 जो है हेड नेक तक रहता है। देन अपर ट्रंक में है, नेक से नीचे है, अम्बलाइकस तक है, अम्बलाइकस थोड़ा नीचे है, तो अप टू दैट पर्टिकुलर एरिया इट इज 8 to 12 मिलीग्राम पर डेसिलीटर ऑफ द बिलिरुबिन। लोअर ट्रंक एंड थाइज में है तो 12 to 15 मिलीग्राम्स है, उससे ऊपर है तो उससे नीचे है, घुटनों से नीचे है, पाम सोल्स में है तो 18 से ज़्यादा होता है, एंड घुटनों से नीचे है तो 15 से 18 होता है, तो 15 मोर देन 15 वी डी कंसिडर पाम्स एंड सोल्स और लोअर लिम्स या लेग्स इन्वॉल्व हैं, थाई से नीचे हैं, लेग्स इन्वॉल्व है, देन इट इज मोर देन 15 मिलीग्राम पर डेसीलीटर। क्यों ऐसा होता है? यूजली जो थिकनेस ऑफ स्किन से रहता है, जितनी थिक स्किन होगी उतनी उसमें येलोइश डिस्कलरेशन लेट आएगी। पाम्स एंड सोल्स हैव द मोस्ट थिकनेस ऑफ द स्किन, दैट्स वाई दे आर हैविंग डिस्कलरेशन इन लास्ट, अगर उनमें डिस्कलरेशन है तो वो अमोनिया से बहुत हाई लेवल बिलिरुबिन उसमें है। दिस इज पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन ऑफ मॉडिफाइड क्रैमर्स, जिसमें हम देख रहे हैं कि फर्स्ट जो है फेस पे है, इट इज़ अराउंड 4 to 6 और अप टू अपर चेस्ट जो है 8 तक जाती है, चेस्ट अपर एब्डोमन है तो 10 तक है, लोअर एब्डोमन थाइस में है तो 12 से 14 जो बोल रहे हैं लेस देन 15 होता है, यहाँ से नीचे है तो 15 से 18 है, और सोल्स पे है या पाम्स में है तो मोर देन 18 और 15 to 20 हम जो यहाँ पे देख रहे हैं। देन कम्स फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस, क्लिनिकली क्या प्रोफाइल रहता है, क्या जो है क्लिनिकल प्रेजेंटेशन रहती है। यूजली फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस इज द डायग्नोसिस, रिट्रोस्पेक्टिव डायग्नोसिस होता है, इट इज डायग्नोसिस ऑफ एक्सक्लूजन, वी हैव एक्सक्लूडेड ऑल द पॉसिबिलिटी ऑफ पैथोलॉजिकल कॉजेज ऑफ जॉन्डिस, देन we can say that wait and watch, if it resolves or if it fit into this clinical criteria is clinical profile, then it is physiological jaundice. So after this jaundice gets subsided, then we can say that it was physiological jaundice, but jaundice which appears on second day, we can't say that this is 100% physiological jaundice, it can be pathological. कि कैसे प्रोग्रेस करेगा, कैसे जो है वो क्लिनिकल प्रोफाइल उसका रहेगा, उस हिसाब से हम रिट्रोस्पेक्टिवली फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस यूजली डायग्नोस करते हैं। तो फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस कब क्या उसका रहता है, इट अपियर्स बिटवीन 24 to 72 आवर्स, तो सेकेंड थर्ड डे जो जॉन्डिस आता है यूजली इट इज फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस, टर्म बेबीज में 30 आवर्स के बाद आता है, प्री टर्म्स में थोड़ा अर्ली आ जाता है, 24 आवर्स पे ही आ जाता है, बट इट विल नेवर अपियर विद इन 24 आवर्स।
jaundice which appears within 24 hours of the birth is always pathological. But a jaundice which appears after 24 hours is not always physiological. It can be pathological. So peak jo serum total bilirubin level hai, it peaks on fourth day in term babies. रेंज दे देते हैं थर्ड टू फिफ्थ डे, बट यूजली फोर्थ डे पे पीक रहेगा, हाईएस्ट लेवल फोर्थ डे पे अचीव कर लेंगे टर्म बेबीज, देन इट विल स्टार्ट रिड्यूसिंग इन प्री टर्म्स. इट इज फिफ्थ टू सेवंथ डे, सिक्स्थ सेवंथ डे जो है पीक पे रहता है प्री टर्म में, एंड देन द सीरम बिलिरुबिन लेवल विल स्टार्ट रिड्यूसिंग. इट विल यूजली नॉट क्रॉस 15 मिलीग्राम. 15 मिलीग्राम से ज़्यादा है तो इट इज पैथोलॉजिकल. सिर्फ एक ही कंडीशन है कि एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फेड बेबीज हैं, then we can consider up to 18 milligram, but always remember that a bilirubin level of more than 15 milligram, there should be some causes. It can't be due to physiological handicaps. Usually not it will not be prolonged than 2 weeks. Full terms mein hai, but full terms mein usually it will start after 30 hours. It will peak on fourth day and will subside by 7th to 10th day. In preterms, it will start early at the end of the first day, that is after 24 hours it will start appearing. It will peak on 5th to 7th day and then it will subside by 10th to 14th day. And as such, it is physiological jaundice. It is only physiological handicap. It does not require any treatment. But preterms mein jo hai kam level pe brain damage ho sakta hai. That's why preterm mein physiological jaundice can cause some problems and may require treatment. That's why in preterms physiological jaundice may be said misnomer. This is the clinical course of physiological jaundice in term and preterms. We can see that in terms it starts somewhat late on second day after 30 hours. It peaks around 4th 5th day and it subsides by 10th day or by 15th day. And in preterms it starts somewhat early, just after 24 hours. It peaks late on 5th 6th day and it subsides by 14th day. This is how course of physiological jaundice occur in term and preterm babies. Then what clinical criteria we can say that it is pathological jaundice? A jaundice which appear in first 24 hours is always pathological. A jaundice which is having a total serum bilirubin level of more than 17 milligram is always jaundice. This pathological jaundice, there is some cause behind that jaundice. It can't be only due to physiological handicaps. A jaundice where there is a rise of bilirubin more than 0.2 2 milligram per deciliter per hour, or per day rise of 5 milligram per deciliter, or wherein the direct bilirubin is increased. Direct serum bilirubin more than 2 milligram per deciliter is always having some pathology. Then clinical jaundice which have a course of more than 2 weeks in full term babies is always having some pathology behind it. This table differentiate between pathological and physiological jaundice. In physiological jaundice, onset is always after first 24 hours. In pathological jaundice, usually jaundice may start within first 24 hours. In term babies, duration it is less than 2 weeks, or in preterms it is less than 3 weeks. Here it can be anything. Here it can be anything. Then serum bilirubin, rapid rise of more than 5 milligram or more than 2 milligram indicates pathological jaundice. If it is less than 0.2 milligram or less than 5 milligram per deciliter per day, it can't be always physiological. It can be pathological, but we can say that a slow rise is there, it can be physiological. Total serum bilirubin will never cross 15 milligram. Here it can be more than 15 milligram per deciliter. There will be never involvement of palm and soles because it occurs after 15 milligram or 18 milligram. In
pathological, it can be there. Phenological jaundice will not cause encephalopathy, it can cause encephalopathy. The direct bilirubin is always less than 2 in physiological. Pathological may have more than 2 milligram per deciliter, but it is only in comparison to physiological. These criteria are not always fulfilled by pathological jaundice. This is all about physiological jaundice. We have not covered something that sometimes physiological jaundice may be aggravated by some factors which usually are present in newborns, like immaturity that we have discussed, that prematures have more prolonged course and the peak is achieved late. Then birth asphyxia, acidosis, hypothermia or hypoglycemia, they all will derange the metabolic rate or metabolism or glucose metabolism or energy level or function of liver or binding capacity of albumin. They all will be disturbed by this acidosis or hypoxia, hypothermia, hypoglycemia, or some drugs may also interfere. They will increase severity of physiological jaundice. Then physiological jaundice may appear like pathological jaundice. So this is all about physiological jaundice and first part of neonatal jaundice. In next part we will discuss about various causes of pathological jaundice and a few conditions, clinical presentation of a few commonest causes of pathological jaundice. And then third series we will discuss about the treatment of various causes of hyperbilirubinemia, mainly the treatment of jaundice or neonatal jaundice, that is phototherapy and exchange blood transfusion. That will be discussed in third part. In second part we will discuss about the causes and presentation of pathological jaundice. Thank you one and all.